देखिए आज मीनू जी ताड़ासन करते हुए, हाथ ऊपर करते हुए, वो पैरों की तरफ दिखाएंगे इनका। सामने देखिए मैम, कैसा लग रहा है आपको? पहले से ज्यादा बेटर फील हो रहा है। पहले मैं बिल्कुल नहीं कर पाती थी ये। अब 1 मिनट या 2 मिनट कोशिश करती हूँ करने की, और हुआ वो भी जाता है मेरे से। और सबसे बड़ी बात है मैम, आपको नी प्रॉब्लम थी, घुटनों में प्रॉब्लम थी ना? हाँ जी, तब बहुत आप- प्रॉब्लम थी। और मैम पेट में भी था ना? पेट का? हाँ, पेट में टाइटनेस थी बहुत, कॉन्स्टिपेशन था, सारे शरीर में सॉफ्टनेस आ गई है, और कॉन्स्टिपेशन भी ठीक हो गया है। मुझे 30 साल से कॉन्स्टिपेशन था।